इप्रोट्रॉन 1800 सोलर इन्वर्टर 1 HP मोटर को बहुत आसानी से यहाँ पर चला भी पा रहा है। यहाँ पर मैक्सिमम कैपेसिटी लोड दिखाई दे रहा है 300 वाट से लेकर के 346 वाट के बीच में ही, यानी कि बहुत आसानी से इसको रन कर पा रहा है। मैक्सिमम यहाँ पर लोड भी आपको दिखाई दे रहा होगा 29% का ही। देखिए ये बोरवेल में अगर हम मोटर को फिट करते हैं तो यह मैक्सिमम 500 वाट के आसपास में लोड कंज्यूम करेगा, लेकिन दोस्तों इसकी लोड कैपेसिटी है 750 वाट, तो आसानी से ये 1 HP मोटर को चला रहा है। अगर आप मोटर या इन्वर्टर खरीदना चाहते हो तो लिंक दिया गया है, परचेज जरूर कर लीजिएगा।